हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सुमन दीदी और आप सब सोने लगे आए हूँ Redmi 5A और ये रेड कलर बॉक्स में आता है। और यहाँ आप देखेंगे तो Redmi 5A लगा है और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा 5 पॉइंट का HD डिस्प्ले, 13 मेगापिक्सल का रियल कैमरा और डेडिकेटेड स्लॉट भी है इसमें आपको। और स्नैपड्रैगन का 425 इसमें आपको मिल जाएगा। और अब बस इसको चलिए करते हैं हम। पन्नी का हटा के हम करेंगे, उसके बाद आपको उसके बाद आपका ये आ जाता है बॉक्स। ये आप देख सकते हैं बॉक्स में आपको मिल गया है फ़ोन। ये ब्लू कलर का है। ये आपको 3GB 32GB वेरिएंट है और ब्लू कलर का है। ये आप देख सकते हैं पर इसको मैं रखते साइड में। और यहाँ पर आपको मिलेंगे कुछ स्टार गाइड, मुझे कोई पड़ता नहीं। और आपको यहाँ पर मिल जाएगा चार्जर, सिम इजेक्टर पिन और ये मिल जाएगा आपको चार्जर। अब आते हैं हम लोग फ़ोन पे। कम हो ज़्यादा और हम लोग आते हैं फ़ोन पे। ये फ़ोन है, फ़ोन पे यहाँ करते हैं ऑन। आपको यहाँ पर मिल जाएगा कैमरा, फ्लैश लाइट, यहाँ पर आपको IR ब्लास्टर, 3.5mm जैक, माइक्रो USB और ये माइक। और यहाँ पर आपको तरफ मिल जाएगा वॉल्यूम की पावर आकर me.com अबोल का। तो फिर इधर का है ये बोल देगा। ये देख रहे हैं आपको काफ़ी अच्छा प्रीमियम लुक आ रहा है निकल के। आप हाथ में से लिए रहेंगे तो काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है। MIUI 9 इसको मैं फटाफट सेटअप कर लेता हूँ तब से। और ये देखिए फटाफट से मैं से कर लिया हूँ सेटअप पूरा कंप्लीट। और अभी लोडिंग ऐप्स ले रहा है टाइम। भैया हो जा। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go, through the wastelands, through the highways. ये देख लीजिए लो लाइट में है क्योंकि लाइट वहाँ लगाया गया था। इसके बाद इसके में बाकी ओवरऑल फ़ोन बहुत सही है। आपको अगर 6000 में लेना है तो आप ले सकते हैं। 7000 में तो मैं कहूँगा आप नहीं लीजिए इसको। बाकी आपका जैसा मर्जी। आपने देख लिया होगा अनबॉक्सिंग इसका Redmi 5A का, जो कि भी मैंने। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आपको मैं अगला वीडियो देखिए कब आता है, कौन सा फ़ोन का आता है। तब तक के लिए आप बने रहिए और देखते रहिए 10 बंदे।